मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक मौत मारने वाली कफ सिरप सवालों के घेरे में है। जिन परिवारों ने अपने मासूमों को खोया, उनका रो रो कर बुरा हाल है। कफ सिरप पर बवाल और सवाल दोनों हैं। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। जहरीली दवा मौत की वजह। सरकार की क्लीन चिट, फिर किसने दी मौत? मध्य प्रदेश और राजस्थान में मासूम बच्चों के लिए काल्पनिक कफ सिरप ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 और राजस्थान में 2 बच्चों की मौत के दावे के बाद सरकार भी एक्शन मोड में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी कर कहा, 2 साल से छोटे बच्चों को ये दवाई नहीं दी जानी चाहिए। मंत्रालय ने ये भी कहा कि 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी केवल डॉक्टर की देखरेख में सही डोज और सीमित समय के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए। सभी अस्पताल और क्लिनिक केवल गुणवत्ता वाली दवाएं ही दें। दावा है कि छिंदवाड़ा में ज्यादातर बच्चों को डॉक्टर प्रवीण सोनी ने डायएथिलीन ग्लाइकॉल युक्त कोल्ड्रिफ दवा लिखी थी। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवीण सोनी ने अपने प्राइवेट क्लिनिक से ये सिर्फ लिखी थी, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल में ये दवाई नहीं मिलती है। फिलहाल डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ जांच जारी है। मैं पिछले 38 सालों से ऐसे पीडियाट्रिशियन काम कर रहा हूँ, ऐसे पीडियाट्रिशियन कार्य कर रहा हूँ, और इस दौरान में मैंने पिछले 10 सालों से यही दवाइयाँ लिखी है। ठीक है, एक बात। दूसरी चीज़ है कि ये जो अभी जो संक्रमण काल कहलाता है, जहाँ पे बरसात का टाइम और ठंड का टाइम का शुरू होता है, इस दौरान में वातावरण में इतना अनुकूल होता है, आर्द्रता पर्याप्त होती है, टेम्परेचर ऐसा रहता है 25 से 30 डिग्री कि जहाँ पर कीटाणु विषाणु बहुत तेज़ी से पनपते हैं। जिन कफ सिरप से बच्चों की मौत हुई, उन्हें कटारिया फार्मास्यूटिकल्स ने छिंदवाड़ा में सप्लाई किया था। कफ सिरप पीने के बाद बच्चे बीमार हो गए और इलाज के दौरान किडनी फेल होने से 9 बच्चों की मौत हो गई। आंकड़ा मतलब वही था पहले से, वो शायद किसी कारणवश आपको तक उतना सूचना पहुंच नहीं पाई थी। 9 का आंकड़ा है, जिसमें से जो हमारी आखिरी डेथ हुई है वो संध्या नाम की बच्ची है, जो 2 दिन पहले उसकी डेथ हुई है। कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत के मामले ने राजस्थान में भी हड़कंप मचा रखा है। लेकिन जिस कंपनी की दवा से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है, उस कंपनी को राजस्थान सरकार ने क्लीन चिट दे दी है। मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक मौत मारने वाली कफ सिरप सवालों के घेरे में है। जिन परिवारों ने अपने मासूमों को खोया, उनका रो रो कर बुरा हाल है। कफ सिरप पर बवाल और सवाल दोनों हैं। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। जहरीली दवा मौत की वजह। सरकार की क्लीन चिट, फिर किसने दी मौत? मध्य प्रदेश और राजस्थान में मासूम बच्चों के लिए काल्पनिक कफ सिरप ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 और राजस्थान में 2 बच्चों की मौत के दावे के बाद सरकार भी एक्शन मोड में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी कर कहा, 2 साल से छोटे बच्चों को ये दवाई नहीं दी जानी चाहिए। मंत्रालय ने ये भी कहा कि 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी केवल डॉक्टर की देखरेख में सही डोज और सीमित समय के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए। सभी अस्पताल और क्लिनिक केवल गुणवत्ता वाली दवाएं ही दें। दावा है कि छिंदवाड़ा में ज्यादातर बच्चों को डॉक्टर प्रवीण सोनी ने डायएथिलीन ग्लाइकॉल युक्त कोल्ड्रिफ दवा लिखी थी। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवीण सोनी ने अपने प्राइवेट क्लिनिक से ये सिर्फ लिखी थी, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल में ये दवाई नहीं मिलती है। फिलहाल डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ जांच जारी है। मैं पिछले 38 सालों से ऐसे पीडियाट्रिशियन काम कर रहा हूँ, ऐसे पीडियाट्रिशियन कार्य कर रहा हूँ, और इस दौरान में मैंने पिछले 10 सालों से यही दवाइयाँ लिखी है। ठीक है, एक बात। दूसरी चीज़ है कि ये जो अभी जो संक्रमण काल कहलाता है, जहाँ पे बरसात का टाइम और ठंड का टाइम का शुरू होता है, इस दौरान में वातावरण में इतना अनुकूल होता है, आर्द्रता पर्याप्त होती है, टेम्परेचर ऐसा रहता है 25 से 30 डिग्री कि जहाँ पर कीटाणु विषाणु बहुत तेज़ी से पनपते हैं। जिन कफ सिरप से बच्चों की मौत हुई, उन्हें कटारिया फार्मास्यूटिकल्स ने छिंदवाड़ा में सप्लाई किया था। कफ सिरप पीने के बाद बच्चे बीमार हो गए और इलाज के दौरान किडनी फेल होने से 9 बच्चों की मौत हो गई।
आंकड़ा मतलब वही था पहले से, वो शायद किसी कारणवश आपको तक उतना सूचना पहुंच नहीं पाई थी। 9 का आंकड़ा है, जिसमें से जो हमारी आखिरी डेथ हुई है वो संध्या नाम की बच्ची है, जो 2 दिन पहले उसकी डेथ हुई है। कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत के मामले ने राजस्थान में भी हड़कंप मचा रखा है, लेकिन जिस कंपनी की दवा से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है, उस कंपनी को राजस्थान सरकार ने क्लीन चिट दे दी है। मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक मौत मारने वाली कफ सिरप सवालों के घेरे में है। जिन परिवारों ने अपने मासूमों को खोया, उनका रो रो कर बुरा हाल है। कफ सिरप पर बवाल और सवाल दोनों हैं। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। जहरीली दवा मौत की वजह, सरकार की क्लीन चिट, फिर किसने दी मौत? मध्य प्रदेश और राजस्थान में मासूम बच्चों के लिए काल्पनिक कफ सिरप ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 और राजस्थान में 2 बच्चों की मौत के दावे के बाद सरकार भी एक्शन मोड में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी कर कहा, 2 साल से छोटे बच्चों को ये दवाई नहीं दी जानी चाहिए। मंत्रालय ने ये भी कहा कि 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी केवल डॉक्टर की देखरेख में सही डोज और सीमित समय के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए। सभी अस्पताल और क्लिनिक केवल गुणवत्ता वाली दवाएं ही दें। दावा है कि छिंदवाड़ा में ज्यादातर बच्चों को डॉक्टर प्रवीण सोनी ने डायएथिलीन ग्लाइकॉल युक्त कोल्ड्रिफ्ट दवा लिखी थी। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवीण सोनी ने अपने प्राइवेट क्लिनिक से ये सिर्फ लिखी थी, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल में ये दवाई नहीं मिलती है। फिलहाल डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ जाँच जारी है। मैं पिछले 38 सालों से ऐसे पीडियाट्रिशियन काम कर रहा हूँ, ऐसे पीडियाट्रिशियन कार्य कर रहा हूँ, और इस दौरान में मैंने पिछले 10 सालों से यही दवाइयाँ लिखी है। ठीक है, एक बात। दूसरी चीज़ है कि ये जो अभी जो संक्रमण काल कहलाता है, जहाँ पे बरसात का टाइम और ठंड का टाइम का शुरू होता है, इस दौरान में वातावरण में इतना अनुकूल होता है, आर्द्रता पर्याप्त होती है, टेम्परेचर ऐसा रहता है 25 से 30 डिग्री कि जहाँ पर कीटाणु विषाणु बहुत तेज़ी से पनपते हैं। जिन कफ सिरप से बच्चों की मौत हुई, उन्हें कटारिया फार्मास्यूटिकल्स ने छिंदवाड़ा में सप्लाई किया था। कफ सिरप पीने के बाद बच्चे बीमार हो गए और इलाज के दौरान किडनी फेल होने से 9 बच्चों की मौत हो गई। आंकड़ा मतलब वही था पहले से, वो शायद किसी कारणवश आपको तक उतना सूचना पहुंच नहीं पाई थी। 9 का आंकड़ा है, जिसमें से जो हमारी आखिरी डेथ हुई है वो संध्या नाम की बच्ची है, जो 2 दिन पहले उसकी डेथ हुई है। कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत के मामले ने राजस्थान में भी हड़कंप मचा रखा है, लेकिन जिस कंपनी की दवा से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है, उस कंपनी को राजस्थान सरकार ने क्लीन चिट दे दी है। मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक मौत मारने वाली कफ सिरप सवालों के घेरे में है। जिन परिवारों ने अपने मासूमों को खोया, उनका रो रो कर बुरा हाल है। कफ सिरप पर बवाल और सवाल दोनों हैं। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। जहरीली दवा मौत की वजह, सरकार की क्लीन चिट, फिर किसने दी मौत? मध्य प्रदेश और राजस्थान में मासूम बच्चों के लिए काल्पनिक कफ सिरप ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। कफ सिरप से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 और राजस्थान में 2 बच्चों की मौत के दावे के बाद सरकार भी एक्शन मोड में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी कर कहा, 2 साल से छोटे बच्चों को ये दवाई नहीं दी जानी चाहिए। मंत्रालय ने ये भी कहा कि 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए भी केवल डॉक्टर की देखरेख में सही डोज और सीमित समय के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए। सभी अस्पताल और क्लिनिक केवल गुणवत्ता वाली दवाएं ही दें। दावा है कि छिंदवाड़ा में ज्यादातर बच्चों को डॉक्टर प्रवीण सोनी ने डायएथिलीन ग्लाइकॉल युक्त कोल्ड्रिफ्ट दवा लिखी थी। सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवीण सोनी ने अपने प्राइवेट क्लिनिक से ये सिर्फ लिखी थी, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल में ये दवाई नहीं मिलती है। फिलहाल डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ जाँच जारी है। मैं पिछले 38 सालों से ऐसे पीडियाट्रिशियन काम कर रहा हूँ, ऐसे पीडियाट्रिशियन कार्य कर रहा हूँ, और इस दौरान में मैंने पिछले 10 सालों से यही दवाइयाँ लिखी है। ठीक है, एक बात। दूसरी चीज़ है कि ये जो अभी जो संक्रमण काल कहलाता है, जहाँ पे बरसात का टाइम और ठंड का टाइम का शुरू होता है, इस दौरान में
वातावरण में इतना अनुकूल होता है, आर्द्रता पर्याप्त होती है, टेम्परेचर ऐसा रहता है 25 से 30 डिग्री कि जहाँ पर कीटाणु विषाणु बहुत तेजी से पनपते हैं। जिन कफ सिरप से बच्चों की मौत हुई उन्हें कटारिया फार्मास्यूटिकल्स ने छिंदवाड़ा में सप्लाई किया था। कफ सिरप पीने के बाद बच्चे बीमार हो गए और इलाज के दौरान किडनी फेल होने से 9 बच्चों की मौत हो गई। आंकड़ा मतलब वही था पहले से, वो शायद किसी कारणवश आपको तक उतना सूचना पहुंच नहीं पाई थी। 9 का आंकड़ा है, जिसमें से जो हमारी आखिरी डेथ हुई है वो संध्या नाम की बच्ची है, जो 2 दिन पहले उसकी डेथ हुई है। कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत के मामले ने राजस्थान में भी हड़कंप मचा रखा है, लेकिन जिस कंपनी की दवा से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है, उस कंपनी को राजस्थान सरकार ने क्लीन चिट दे दी है।